सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सिंपल से क्या बताएं, सिंपल से कीबोर्ड को या फिर अपने घर में फेंके हुए कीबोर्ड को कैसे गेमिंग कीबोर्ड की तरह बना सकते हैं। मतलब मैं तो आपको बता नहीं सकता कि अपीयरेंस में कैसे बना सकता हूँ। ठीक है, मैं ये बता सकता हूँ कि आजकल के गेमिंग कीबोर्ड में जो चेरी एम साउंड का इफेक्ट आता है, मीन्स आप जब कोई भी की दबाते हैं, ठीक है, तो उसमें एक साउंड आता है। ठीक है, उस साउंड को हम लोग कैसे सिंपल से अपने कीबोर्ड में यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे वो लैपटॉप को, चाहे पीसी का हो, चाहे किसी का भी हो, बस एक सॉफ्टवेयर की मदद से। ठीक है, तो वो इस वीडियो में आपको बता दूंगा। ठीक है, पूरा वीडियो देखना, अंत तक देखना। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे एरर भी आते हैं। नहीं देखोगे एरर का पता नहीं चलेगा, फिर नहीं होगा तो फिर मुझे बोलोगे कि नहीं हो रहा है भाई। ठीक है, तो अभी मैं बता देता हूँ कैसे करना है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम में जाना है। ठीक है, मैं आपको लिंक दे दूंगा नीचे, डायरेक्ट लिंक दूंगा। ठीक है, उस लिंक पे क्लिक करना। ठीक है, वो आपका डायरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी ये थोड़ा लोडिंग ले रहा है। तो भाई खुल जा भाई। लो एंड पीसी देख रहे हो ना, आप लोग के लिए लो एंड पीसी में बनाना पड़ता है भाई। तो ये खुल चुका है, तो यहाँ पे हमें गूगल पे जाना है। ठीक है, मैं बता दे रहा हूँ, फिर से मैं डायरेक्ट लिंक दे दूँगा। ठीक है, एरर आता है उसके लिए भी, फिक्स के लिए भी उसका भी डायरेक्ट लिंक दे दूँगा। ठीक है, जो फिक्स फाइल आता है उसका डायरेक्ट लिंक दूँगा। ठीक है, यहाँ पे आपको सर्च करना है मैक वाइप्स। ठीक है, मैक वाइप्स जैसे ही करोगे तो ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो ये ऐसा खुल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे वर्जन 2.30 पे सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, और ये मैं बता देता हूँ, ये मैक विंडोज सबके लिए अवेलेबल है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे विंडोज़ है तो विंडोज़, मैक है तो मैक। ठीक है, जैसे मेरा विंडोज़ है, मैंने विंडोज़ पे क्लिक किया तो अभी ये डायलॉग बॉक्स आएगा। ठीक है, देख सकते हैं आ चुका है। ठीक है, तो मैंने पहले ही से इंस्टॉल कर चुका है। ठीक है, तो मुझे ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अगर आपको कोई एरर आ रहा है, ठीक है, तो आप यहाँ पे इसका गिटहब पे बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व है, उस पर आप जाके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। बट जो मेन प्रॉब्लम आता है वो इसमें नहीं दिया हुआ है। ठीक है, आप चेक करके देख सकते हैं। ठीक है, जो मेन प्रॉब्लम आता है वो आता है लोडिंग का। ठीक है, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ अभी, जैसे कि मेरे पास है, देखिए जैसे मेरे पास मैक वाइप्स है। ठीक है, अभी जैसे मैंने इसे ओपन किया तो ये अभी डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई एरर नहीं है। अच्छा, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा वेट कर लेने देते हैं। तो अभी ये देख सकते हैं, ये ओपन हो चुका है। ठीक है, ओपन हो रहा है, सॉरी, तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये बहुत स्लो खुल रहा है भाई, रुक जाओ, वेट कर लो। देख सकते हैं ये ऐसा कुछ आ चुका है। ठीक है, तो ये यहाँ पे ये आपका नहीं आएगा। बहुत लोग के आपका नहीं, बहुत बहुत आपका हो सके डायरेक्ट ऐसा आ जाए। बहुत लोग का हो सकता है यहाँ पे सिर्फ लोडिंग लिखा रहेगा। ठीक है, यहाँ पे लोडिंग लिखा रहेगा, तो इसका फिक्स मैं वीडियो में बताऊँगा। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना। अभी नहीं बताऊँगा, बट बताऊँगा। ठीक है, तो वीडियो के बीच में कभी भी बता सकता हूँ। ठीक है, मतलब पीछे नहीं, आगे ही बताऊँगा। तो अभी ये देख सकते हैं कि इस पर ये चढ़ा हुआ है, यहाँ पे बहुत सारे देख रहे हैं चेरी एम एक्स। तो मेरा फेवरेट जो है वो है चेरी एम एक्स ब्लू। ठीक है, ये जो ए बी है, सॉरी पी वी टी है। ठीक है, ये दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा ये है तो मैंने इसे यूज़ कर लिया। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं आपको आवाज़ अगर आप सुनना ही दे रहा होगा तो ये था इसका पीबीटी का, एबीएस का भी आप देख सकते हैं, ये था एबीएस का। ठीक है, ये था पीबीटी का, पहले का देख सकते हैं, ऐसा कुछ है। नीचे और जाइएगा तो नीचे और अच्छा है, मतलब जो आपको पसंद आए। ठीक है, वो आप देख सकते हैं। यहाँ बहुत सारे आप इसमें अपना भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मोर साउंड पे जाके, ठीक है, तो ये अभी तो ब्राउज़र खुल जाएगा। ठीक है,
मगर आप अपना भी साउंड पैक डाल सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगा अगर आपको मन है तो अब बात आती है इसका फिक्स कैसे करें। बहुत लोग का लोडिंग प्रॉब्लम आ रहा होगा, ठीक है। तो लोडिंग प्रॉब्लम अगर आप लोग का आ रहा है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, ठीक है। उस लिंक में ये फाइल होगी, मैं बता देता हूँ, ठीक है। उस लिंक में ये जो देख सकते हैं ना, VC Redist X64, ठीक है, ये माइक्रोसॉफ्ट विजुअल C++ है, ठीक है, रीडिस्ट्रीब्यूटर। ये आपको गूगल पे नहीं मिलेगा, ये आप गूगल पे सर्च करके देख लो, ठीक है। ये मैंने मतलब बहुत अच्छे से ढूंढ लिया, कहीं से पड़ा हुआ था मेरे पास, ठीक है। इससे आप लोग देख लो, डाउनलोड कर लो, डबल क्लिक करना, कुछ ऐसा आएगा। अभी रुक जाओ, आने दो उसको, पीसी मेरा स्लो हो गया है। रुको भाई, बताना ही पड़ेगा फिर से। पे क्लिक करना तो ऐसा कुछ आएगा, देख लो, ऐसा कुछ आएगा। मैं पहले ही से किया है, देख सकते हो, अनइंस्टॉल रिपेयर, मुझे नहीं ज़रूरत है। आप लोग में इंस्टॉल आएगा, इंस्टॉल कर लेना, ठीक, बस यही है। फिर आपका देख सकते हो आ रहा है। बस यही था आज की वीडियो में। वीडियो को पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है, और सब्सक्राइब तो आप लोग के मन पे कर देना, ठीक है। इस वीडियो को ज़रूर से फैलाना, क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं, मैं भी सोचता था कि मेरे पास भाई गेमिंग कीबोर्ड नहीं है, ठीक है, तो मुझे कैसे यूज़ करना है, कैसे साउंड इफेक्ट डालना है, ठीक है। वीडियो को शेयर कर देना, बस यही मतलब मेरी एक मतलब मांग है तो आप लोग से। तो चलिए, बाय बाय।